की पुलिस भाई बोलता है, ठीक है, तुम दोनों प्रोजेक्ट बनाओ, हम ड्यूटी पर जा रहे हैं। और लड़की अपने भाई को जाते ही जल्दी से गेट बंद कर लेती है, क्योंकि ये इसका बॉयफ्रेंड था। तो फिर दोनों खूब खुश होता है। उसके बाद लड़की बोलती है, चलो अंदर चलते हैं, और दोनों अंदर जाने लगता है। तभी यहाँ पर लड़की की पुलिस भाई आ जाता है। तो फिर इसका बॉयफ्रेंड फेस छुपाने लगता है। तो ये बोलता है, तुम्हें फेस छुपाने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि मेरे नौकर ने तुम्हारे बारे में सब कुछ बता दिया है। लेकिन अब ये पुलिस ने लड़के के साथ कुछ ऐसा किया जिसे देखने से पहले प्लीज वीडियो को एक लाइक करके कमेंट में जय श्री राम लिख दीजिए। तो फिर इसे पकड़कर जेल ले जाता है।